અમદાવાદના વિશાલા સર્કલ પાસે વરખવાલા પાર્ટી પ્લોટમાં મરિયમ ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટના પ્રમુખ તબસુમ પઠાણ દ્વારા એક સેમિનારનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં મોટી સંખ્યામાં મહિલાઓ આ સેમિનારમાં જોડાયા હતા જેમાં મહિલાઓને કેવી રીતે આત્મનિર્ભર કરી શકાય મહેંદી તેમજ બ્યુટી પાર્લરને લઈને જે કોર્સો હોય તેને લઈને પણ માહિતી આપવામાં આવી હતી ને આજના સમયમાં મહિલાઓ આત્મનિર્ભરતાથી કામ કરી શકે તે માટે પણ અહીંથી પહેલ કરવામાં આવી હતી આ કાર્યક્રમમાં વાત કરીએ તો આ કાર્યક્રમમાં મુખ્ય મહેમાન તરીકે એ કે મુસ્કાન ગ્રુપના ઓનર અશરફ ખાન પઠાણ તથા આર્ટિસ્ટ ચેતન પંચાલ મહેંદી આર્ટિસ્ટ વાપીના ફિરોઝ સર હેર ડ્રેસર બરોડાના એન્જલ મેકઅપ તેમજ રાજસ્થાન આર્ટિસ્ટ મેઘાબેન સનોબર મેકઅપ આર્ટિસ્ટ ખુશબુ અનિલભાઈ હેર કટિંગ આર્ટિસ્ટ તથા સ્પેશિયલ ગેસ્ટ परवाना कलेक्शन ओनर्स सादिक बलोच नूर हेयर ऑयल ना ओनर तस्कीन कुरेशी नाजनीन अरब इमरान भाई ए टू जेड कलेक्शन और एपिक फाउंडेशन प्रमुख मिलन वाघेलाए आ कार्यक्रम में हाजरी अपी खान है मैं मुस्कान ग्रुप का चेयरमैन हूँ और मेरा टूर एंड ट्रैवल्स का काम है और भी बहुत बिजनेस है अल्लाह के हिसाब और ये माँ चैरिटेबल ट्रस्ट जो है ये हमारे साथ टाइप होके लड़कियों को वो प्रश्न करते हैं उनको मेहंदी का क्लास आ, हो गया फिर उसके बाद में ब्यूटी पर ब्यूटी पार्लर का कोर्स हो गया और इसी तरीके से सारे प्रोग्राम करके लड़कियों को बहुत से बहुत सारा उनको मोटिवेशन देते हैं हम लोग तो मैं मैं बहुत खुश होता हूँ हमारे कौम की लड़कियों को इस तरीके से कोई प्लेटफॉर्म मिलता है कहीं पर और ऊपर जाने के लिए और हमारा जो ट्रस्ट है इसी ट्रस्ट के द्वारा अगर लड़कियों को आगे जाना है इनको पूरा सपोर्ट हमारी तरफ़ से मिलता है और मेरी तमन्ना भी है कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़के माँ चैरिटेबल माँ मरियम चैरिटेबल ट्रस्ट में जुड़े और अपने अंदर का स्किल को बाहर लाए और आगे तक जाए आगे जहाँ भी जैसी भी जरूरत पड़ती है हम लोग हैं हम अपने हिसाब से जितना भी हो सकता है लड़कियों को हेल्प करते हैं उनको कैसे है, उनके अंदर के स्किल को बाहर काटना आगे कैसे उनको भेजना वो सब चीज़ों में हम लोग रहते हैं આપણે સાંભળ્યા આ કાર્યક્રમના મુખ્ય આયોજક મરિયમ ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટના જે પ્રમુખ નહીં પહેલ હાથ ધરી છે અને કેવી રીતે મહિલાઓ માટે તેઓ કામગીરી કરી શકીને તેઓ પણ આત્મનિર્ભર મહિલાઓને બનાવી શકે મહિલાઓ સારી રીતે પોતાનું ગુજરાન ચલાવી શકે તે માટે એક પ્રતિભા તેમનામાં ઊભી થાય તે માટે મહેંદી અને જે અલગ અલગ પ્રકારના આર્ટિસ્ટ વર્ક છે તે શીખવાડવામાં આવ્યા હતા ત્યારે આ બાબતે જે આ કાર્યક્રમમાં હાજરી આપવા આવેલા મહેમાનોએ શું કહ્યું તે પણ સાંભળી तो आपका नाम और हाय आई एम खुशबू हुसैन वी हैव सलोन खुशबू हुसैन सलाना अकेडमी इन मकरबा पंजाब एंड यूके आल्सो टुडे आई एम हेयर स्पेशली फॉर परमानेंट आई इस चीज़ का बहुत ट्रेंड है आज के टाइम में आई डोंट नो कि अहमदाबाद में गुजरात में है या नहीं है बट एवरीवेयर इस चीज़ का ट्रेंड सभी जगह है पर इस चीज़ में क्या है परमानेंट आई एज लाइक जिनके लाइक शुगर पेशेंट हो कैंसर सॉरी स्पेशली कि उनके क्या है कि हेयर्स रिमूव हो जाते हैं चले जाते हैं तो उनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं रहता है कि वो कैसे अपनी ब्रोज डार्क करें कैसे यंग दिखें और कईयों के तो, तो बाय बर्थ ही लाइट होते हैं तो ये ट्रीटमेंट स्पेशली फॉर इन पेशेंट्स और इन लोगों के लिए हैं जिनके ब्रोज़ नहीं हैं तो इसमें क्या है ये जो ट्रीटमेंट है बिल्कुल सेफ है और इनमें क्या है अपनी इंक है जो स्किन के अंदर फिलर की जाती है बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है आई एम डूइंग डिंग मेरी खुद की हुई यही हुई हुई है

पंद्रह साल से कैसा लग रहा है ये फील्ड में बहुत ही अच्छा लग रहा है <laughs> और दो लेडीज मेहंदी फील्ड में आना चाहते हैं उनको क्या मैसेज देना यही देना चाहूँगी कि आइए मेहंदी और सीखे तो अच्छा है उनके लिए मतलब पैसा भी कमा सकते हो इसमें और सब कुछ अच्छा है हेलो हूँ चेतन पंचाल मेहंदी आर्टिस्ट वापी गुजरात की छूँ अने छला चौबीस वर्ष से आप प्रोफेशन में छूँ એઝ અ મહેંદી આર્ટિસ્ટ અને ઓલ ઓવર વર્લ્ડ સર્વિસ છે મારી અને ઇન્સ્ટાગ્રામ પર મારી પ્રોફાઇલ છે ચેતન પંચાલ મહેંદી તો તમે ફોલો કરી શકો છો અને અત્યારે હું વિશાલા અમદાવાદમાં જ છું વિશાલામાં આપણે તબક્તુમ પઠાણે જે ઓર્ગેનાઇઝ કર્યું છે ઇવેન્ટ ત્યાં આગળ અત્યારે હું વાત કરું મેં ઓલ ઓવર વર્લ્ડમાં મારા સ્ટુડન્ટ છે આઉટ ઓફ ઇન્ડિયામાં બી હું ઓનલાઈન બી ક્લાસ ચલાવું છું અને ઓફલાઈન બી ચલાવું છું એટલે કોઈ અત્યાર સુધીની કોઈ ગણતરી નથી बहुत बड़ा बहुत स्टूडेंटों ने अत्युखा तमें लगे आयोजन अहियाँ अमदावादर्स भी घा बदा चे बहुत है गमे अमदावाद गुजराती तो गुजरात मरु नाम, नाम है अनिल सेन अनिल कुमार सेन है मैं एक हेर आर्टिस्ट हूँ इंटरनेशनल हेर आर्टिस्ट हूँ मैं ब्लाइंड फोर फायर हेर कट करता हूँ जिसमें मैंने अभी एक इंडिया बुक ऑफ रेकॉर्ड एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड बनाया था जिसमें मैं चलती बुलेट पे लेडीज़ का ऑन रोड हेयर कट किया था ब्लाइंड फोर फायर इसका मतलब आंख पे पट्टी बांध के जला के लेडीज़ के हेयर कट किए थे अभी यहाँ पे तपस्व पठान के मैम के यहाँ माँ चैटे ट्रस्ट के पे हमने एक हेयर कट बताया जिसमें आंख पे पट्टी बांध के ब्लाइंड फोर फायर हेयर कट किया है एकदम एडवांस हेयर कट किया है साल से मैं बीस साल हो गया मेरे को ये फील्ड में और ये ब्लाइंड फोर फायर हेयर कट में दस बारह साल से करता हूँ मैंने हरियाणा दिल्ली राजस्थान सब जगह शो किया कर चुका हूँ यहाँ मेरे को आके बहुत अच्छा लगा यहाँ के ऑडिशन सब अच्छा लगा मैडम का काम बहुत अच्छा है मैडम को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें यूम से मैं राजस्थान से हूँ आपका नाम और आ, मेरा नाम सादिफ बलोच है मैं परवाना कलेक्शन से हूँ परवाना कलेक्शन में क्या है परवाना कलेक्शन में वर्क ऐसा है कि परवाना कलेक्शन इंस्टा एजी थ्रू और व्हाट्सएप के थ्रू के एक पेज है जो कि ऑल ओवर इंडिया लेडीज आउटफिट गाउन है अबाया है पाकिस्तानी ड्रेसेस है वो सबको सेल करता है थ्री ईयर्स से है और थर्टी थाउजेंड प्लस अभी हमारे कस्टमर है फिलहाल में और टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर के अंदर हाईएस्ट रिकॉर्ड एट थाउजेंड केस ऑन डिलीवरी और फाइव हंड्रेड प्लस रिव्यू कस्टमर बेस्ड का परवाना कलेक्शन ने किया है और लॉजिस्टिक के अंदर अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में लॉजिस्टिक अवार्ड जीता है परवाना कलेक्शन ने वो भी केस ऑन डिलीवरी हाइएस्ट का आज आप कहाँ हैं आज मैं तबसम पठान के सेमिनार में आया हूँ जो कि एक एक ग्रुप और मरियम ट्रेनिंग सेंटर के माध्यम से किया गया हुआ है क्या था? आ, था। आज यहाँ मेकअप आर्टिस्ट और मेहंदी आर्टिस्ट का एक बड़ा सेमिनार रखा गया हुआ था उसमें मुझे इनवाइट किया गया हुआ कैसा लगा आ, बहुत ही बढ़िया लगा थैंक यू सो मच स्पेशल तबसिम पठान को जो उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी दी और काफ़ी सारे यहाँ पर सेल इन्फ्लुंसर भी आए हुए हैं और बहुत से मेकअप आर्टिस्ट और मेहंदी आर्टिस्ट भी आए हुए हैं सेमिनार के जरिए लोगों को क्या संदेश सेमिनार के जरिए यही संदेश देना चाहूँगा कि फील्ड में आप फील्ड में कौन सी फील्ड में वो मायने नहीं रखता है आप के घर में अगर कोई लेडीज है बहुत से घरों में ऐसा होता है उनके पास अपॉर्चुनिटी होती है कुछ काबिल बनने की पर फैमिली के प्रेशर से और काफ़ी सारे माँ बाप के उसके के वो लोग कर नहीं पाते कि कुछ ऐसे तो मैं उन वो माँ बाप को ये संदेश स्पेशली देना चाहूँगा कि अपने बच्चों को शुरू से स्टडी करें ना करें पर एक एक पोस्ट एक फील्ड में ज़रूर उनको उतारे जिसमें वो काबिल बने और आगे उसमें प्रगति करें હલાપે સાંભળી આ કાર્યક્રમમાં આવેલા મહેમાનો હતા તેમણે વિશાલા સર્કલ ખાતે વરકવાલા પાર્ટી પ્લોટમાં જે કાર્યક્રમ હતો તે કાર્યક્રમમાં હાજરી આપીને આ કાર્યક્રમને સફળ બનાવ્યો હતો દર્શક મિત્રો સ્કાયનેટ મીડિયાને આપ લાઇક કરી લો સબસ્ક્રાઇબ કરી લો અને શેર કરવાનું ભૂલતા